वालेकुम डियर स्टूडेंट्स आज हम एक ब्यूटीफुल पोएम डिस्कस करने जा रहे हैं दैट इज टाइटल्ड टू द कुकू बाय विलियम वर्ड्सवर्थ। स्टूडेंट्स, बिफोर गोइंग फॉरवर्ड let me give you a brief information about the life sketch of William Wordsworth. As you know that William Wordsworth was a famous English romantic poet, also called Poet of Nature, was born in 1770 at Cockermouth, United Kingdom, and died in 1850. Dear students, To the Cuckoo is the beautiful poem authored by William Wordsworth. This poem is about the sweet voice of कुकू, जिसको हम उर्दू में कोयल भी कहते हैं। शायर को एक कोयल की मीठी आवाज सुनाई देती है। Basically, this poem shows the poet's love of nature. The poet hears the sweet voice of a cuckoo. It has recently come from its winter quarters. The sweet music of the bird filled the poet's heart with joy. He welcomes the bird with many sweet names. He calls it a happy newcomer. He calls it a wandering voice, since the cuckoo's voice is heard sometimes from far off and sometimes from very near. जैसा कि मैंने आपको प्यारे बच्चों कहा है कि कोयल की आवाज शायर को बहुत पसंद आती है। कोयल अभी अभी अपनी सर्दियों वाले घर से यहाँ आई है। परिंदे का मीठा गाना शायर के दिल को खुशी से भर देता है। वो कहीं मीठी शायर बहुत सारे मीठे नामों से कोयल को पुकारता है, कोयल को वेलकम करता है। वो इसे एक खुशनसीब परिंदा भी कहता है। वो इसे एक भटकती हुई आवाज कहता है, क्योंकि कोयल की आवाज कहीं बार दूर से और कहीं बार बहुत नजदीक से सुनाई देता है। कोयल की आवाज से शायर को अपने बचपन की यादें ताज़ा हो जाती हैं। डियर स्टूडेंट्स, जैसा कि मैंने आपको कहा है कि द सॉन्ग ऑफ द कुकू ब्रिंग्स टू द पोएट द मेमोरीज ऑफ हिज बॉयहुड डेज। ही यूज्ड टू लुक फॉर द बर्ड इन बुशेस, इन ट्रीज एंड इन द स्काई, but he could never find the bird. He could only hear its voice. He says that even now the cuckoo is to him an invisible, mysterious thing. He calls it the darling of the spring and a blessed bird. जैसा कि मैंने कहा है कि आपको डियर स्टूडेंट्स, शायर कहता है कि शायद कुकू को कभी डार्लिंग ऑफ द स्प्रिंग एंड कभी बेल्सड बर्ड भी कहता है। ही transfers this earth into a fairy land. In other words, on hearing the song of the cuckoo, the poet forgets all the sorrows and sufferings of the material world. दूसरे अल्फाज में कोयल की आवाज सुनकर शायर इस माल व हिरस वाली दुनिया के सब दुख दर्द भूल जाता है। उसको कोयल की आवाज मदहोश, तसली, खुशी, सुकून प्रोवाइड करती है। आई होप डियर स्टूडेंट्स आपको ये पोएम समझ आई होगी। आई विश ऑल द बेस्ट।